हड्डियों के कड़ाके निकालने से जो आवाज पैदा होती है, क्या ये खतरनाक है? कुछ लोगों का मानना है कि ये नुकसानदाह होती है। लेकिन जब हम कड़ाके निकालते हैं तो उस दौरान हमारे जोड़ों में क्या होता है? दरअसल हमारे जोड़ों के दरमियान एक मादा मौजूद होता है जिसे साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं, जो कि हड्डियों के दरमियान एक कुशन का काम करता है। लेकिन जब हम कड़ाका निकालने के लिए उंगली खींचते हैं तो उस दौरान हमारे जोड़ों में एक्स्ट्रा स्पेस बन जाती है, जहां प्रेशर कम होने की वजह से ऑक्सीजन और नाइट्रोजन जैसी गैसेस के मिलाप से एक बबल बन जाता है, जिसके फटने की सूरत में हमें ये आवाज सुनाई देती है। ना तो ये हड्डी टूटने की आवाज होती है और ना ही ये खतरे की इलामत होती है। लेकिन अगर आपके दिमाग में ये सवाल है कि कड़ाके निकालने से हड्डियां कमजोर होती हैं, तो इसका जवाब है नहीं, बल्कि ऐसा करने से हमारी नसें रिलैक्स होती हैं और हमारा जिस्म बेहतर काम करता है। ये मालूमात अपने दोस्तों तक जरूर पहुंचाएं। हो सके तो इस वीडियो को लाइक भी जरूर कीजिएगा।